हेलो गाइस, मैं आज आपको बताऊंगा कैसे मिनी मिलिशिया स्नाइपर रेन डाउनलोड करते हैं। पहले आप डालिए स्नाइपर रेन बाय हैकर आदिल। नहीं वेट गाइस, मैंने रॉन्ग डाला। पहले जाइए तो आप डालिएगा स्नाइपर रेन बाय मेजर V4। गाइस यहाँ पे मेरा नेट नहीं चल रहा है। डालिएगा मिनी मिलिशिया स्नाइपर रेन बाय मेजर V4। ये देखिए गाइस, ये वाला आप फर्स्ट लिंक पे जाइएगा। और गाइस, ये वीडियो पे आप पहुँचे तो आप ऐसा देखो, ये साइड में बना रहे उसके टच कीजिए और देखिए डाउनलोड लिंक। ये डाउनलोड लिंक फर्स्ट वाली दबाइए। रुको। और फिर आपको डाउनलोड का बटन आएगा, आप डाउनलोड कर दीजिए। और फिर डाउनलोड का बटन दबा दिया और अब आप देख के सकते हैं मेरा पहले से डाउनलोड है तो डाउनलोड पे गया, डन। और फिर ऐसे जाके इंस्टॉल कर रुको एक मिनट। और फिर आप देख ही रहे हो गेम कैसे इंस्टॉल हो गया। रुको मैं आऊँगा। और फिर देखिए आप जिस ऐप पे सेव लिख के आ गया और आप जाइए कट मार कर और हम जाते हैं गेम में। Lock and load, cadet. देखो गाइस, Neptune आप has देख ही control सकते of हो all robot units. Stick with me. This could get ugly. चलिए गाइस, इसमें रिलोडिंग टाइम होता है, अनलिमिटेड नहीं है, खाली अनलिमिटेड जॉब करता है। चलिए गाइस, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना आप और लाइक कर देना और कमेंट।